ದೇಶದ ಲೋಕಸಭಾ ಚುನಾವಣೆಯಲ್ಲಿ ಹೈ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಕ್ಷೇತ್ರವಾಗಿರುವಂತಹ ಉತ್ತರ ಪ್ರದೇಶದ ಅಮೇಠಿ ಲೋಕಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರ ಈ ಬಾರಿ ತುಂಬ ಜಿದ್ದಾಜಿದ್ದಿಯಿಂದ ಕೂಡಿದೆ. ಕೇಂದ್ರ ಸಚಿವೆ ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿ ಹಾಲಿ ಸಂಸದ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ವಿರುದ್ಧ ಕಣಕ್ಕಿಳಿದಿದ್ದಾರೆ. ಕಳೆದ ಬಾರಿ ಕೂಡ ಕಣಕ್ಕಿಳಿದು ತಮ್ಮದೇ ಆದಂತಹ ಕೆಲವೊಂದಿಷ್ಟು ಮತದಾರರನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿದಂತಹ ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿಗೆ ಈ ಬಾರಿ ಅಮೇಠಿಯ ಈ ಒಂದು ಮತದಾರರು ಯಾವ ರೀತಿಯಾದಂತಹ ಅಭಿಪ್ರಾಯವನ್ನು ವ್ಯಕ್ತಪಡಿಸ್ತಾರೆ, ನಾಲ್ಕನೇ ಬಾರಿಗೆ ಸ್ಪರ್ಧೆಗೆ ಮುಂದಾಗಿರುವಂತಹ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಬಗ್ಗೆ ಇಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಸ್ವಕ್ಷೇತ್ರ ಮತದಾರರು, ಗಾಂಧಿ ಕುಟುಂಬ ಸ್ವಕ್ಷೇತ್ರವೆಂದು ಬಿಂಬಿತವಾಗಿರುವಂತಹ ಅಮೇಠಿಯ ಮತದಾರರು ಯಾವ ರೀತಿಯಾದಂತಹ ಅಭಿಪ್ರಾಯವನ್ನು ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿಯ ಪರ ಅಥವಾ ವಿರೋಧವಾಗಿ ವ್ಯಕ್ತಪಡಿಸ್ತಾರ ನೋಡೋಣ. ಬನ್ನಿ, ಪವರ್ ಟಿವಿಯ ಗ್ರೌಂಡ್ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಅಮೇಠಿಯ ಹೃದಯ ಭಾಗವಾಗಿರುವಂತಹ ಗಾಂಧಿ ಸರ್ಕಲ್ನಿಂದ ಆರಂಭವಾಗ್ತಿದೆ. ಜಿ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಮಿಶ್ರಾ ನಾಮ ಹೇ, ಧನ್ಯವಾದ ಕರ್ನಾ ಚಾಹುಂಗಾ ಆಪ್ಕಾ, ಚೂಂಕಿ ಲೋಕತಂತ್ರ ಕಾ ಚೌಥಾ ಸ್ತಂಭ ಹೋತಾ ಹೈ, ಇಸಿ ಕೇ ಮಾಧ್ಯಮ ಸೇ ಮೈ ಅಪ್ನಿ ಬಾತ್ ರಖ ಸಕ್ತಾ ಹೂಂ. ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಮೇ ಕಹತೆ ಹೈ ಕಿ ರಿಯಲ್ ಸಿಚುಯೇಷನ್ ರಿಗಾರ್ಡಿಂಗ್ ಪಾಲಿಟಿಕಲ್ ಎಜುಕೇಶನ್ ಇನ್ ಇಂಡಿಯಾ ಇಸ್ ದಟ್ ದಿ ಎಜುಕೇಶನ್ ನಾಟ್ ವೈಡ್ಲಿ ಸ್ಪ್ರೆಡ್ಸ್ ಇಟ್ಸ್ ನೀಡ್ ಎನ್ಕರೇಜ್ಮೆಂಟ್. ಯಹಾ ಆಪ್ ದೇಖ್ ರಹೇ ಹೈ ಜೋ ಚುನಾವೀ ಮಾಹೋಲ್ ದೇಖ್ ರಹೇ ಹೈ, ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿ ತೋ ಬಹುತ್ ಬಡಿ ಛವಿ ಬನ್ ಗಯಿ ಹೈ ಭಾರತ್ ಮೇ. ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಕೋ ಹರಾನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿ ಜರೂರಿ ನಹೀ, ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಕೋ ಹರಾನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ಭಾಯಿ ಸಾಹಬ್ ಮುಝೆ ಖಡಾ ಕರ್ ದೀಜಿಯೇ, ಮೈ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಕೋ ಹರಾ ಸಕ್ತಾ ಹೂಂ ಯಹಾ ಸೇ. ಚೂಂಕಿ ಉನ್ಕಿ ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿ ಕಿ ಬಢ್ತಿ ಲೋಕಪ್ರಿಯತಾ, ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಕಿ ಗರ್ತ್ ಮೇ ಜಾತಿ ಛವಿ, ಯೇ ಆಜ್ ಮೇರೆ ಬಯಾನ್ ಸೇ ಆಪ್ ಜಾನೆಂಗೆ. ಉನ್ಹೋನೆ ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿ ಕೆ ವಿಷಯ ಮೇ ಮೈ ಅಗರ್ ಬಾತ್ ಕರ್ನಾ ಚಾಹೂಂ ತೋ ವೋ ಏಕ್ ಬಾರ್ ಮಾಯಾವತಿ ಜೀನೆ ಉನ್ಪೆ ದಲಿತೋ ಕೆ ಅತ್ಯಾಚಾರ ಪರ್ ಆರೋಪ ಲಗಾಯಾ ಥಾ. ಮಾಯಾವತಿ ಜೀ ಸಂಸದ್ ಮೇ ಉನ್ಕೋ ಬೋಲ್ನೆ ನಹೀ ದೇ ರಹೀ ಥಿ, ತೋ ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿ ನೆ ಕೇವಲ ಏಕ್ ಬಾತ್ ಕಹಿ ಥಿ ವಹಾಂ ಪೆ, ಮಾಯಾವತಿ ಜೀ ಕೇವಲ ಮುಝೆ 5 ಮಿನಟ್ ಬೋಲ್ನೆ ಕಾ ಮೌಕಾ ದೋ, ಅಗರ್ ಮೈನೆ ಆಪ್ಕೋ ಸಂತುಷ್ಟ ನಹೀ ಕಿಯಾ ತೋ ಮೈ ಅಪನಾ, ಆಪ್ ಸಂತುಷ್ಟ ನಹೀ ಹುಯಿ ತೋ ಮೈ ಅಪನಾ ಸೀಸ್ ಕಾಟ್ ಕರ್ಕೆ ಆಪ್ಕೆ ಚರಣೋ ಮೇ ಡಾಲ್ ದೂಂಗಿ. ಐಸಿ ಅಸ್ಪಷ್ಟ ವಕ್ತಾ, ಐಸಿ ಸಮಾಜ ಸೇವಿ, ಐಸೆ ದೇಶ ಪ್ರೇಮಿ ಜೋ ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿ ಜೀ ಕರ್ ರಹಿ ಹೈ, ಜೋ ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿ ಕೆ ಅಂದರ್ ಹೈ, ಬಿಜೆಪಿ ಕಿ ಹೀ ವಜಾ ಸೇ ಭಾಯಿ ಸಾಹಬ್ ಆಜ್ ಅಮೇಠಿ ಜಾನಿ ಜಾಯೇಗಿ, ಜೋ ಅಸಾಲ್ಟ್ ರೈಫಲ್ ಬನೇಗಾ, ಜೋ ರೂಸ್ ಆಜ್ ಪಹಲಿ ಬಾರ್ ಭಾರತ್ ಕೆ ಸಾಥ್ ಅಪ್ನಾ ಪೈಸಾ ನಿವೇಶ ಕರ್ ರಹಾ ಹೈ, ಐಸಾ ಅಸಾಲ್ಟ್ ರೈಫಲ್ ಜೋ ಬನೇಗಾ ವೋ ಜಾನಾ ಜಾಯೇಗಾ. ಓ ಸಬ್ಸೆ ಬಡಿ ಬಾತ್ ತೋ ಮೋದಿ ಕೆ ನಾಮ ಪೇ ವೋಟ್ ದಿಯಾ ಜಾಯೇಗಾ, ಕಿಸಿ ಕೆ ನಾಮ ಪೇ ವೋಟ್ ನಹೀ ದಿಯಾ ಜಾಯೇಗಾ. ಇಸ್ ಸಮಯ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಕೆ ಪಕ್ಷ ಮೇ ಯಹಾಂ ಕಿ ಜನತಾ ಹೈ, ಔರ್ ಯೇ ಸಜಾವಟ್ ಜೋ ದೇಖ್ ರಹೇ ಯೇ ಜೀರೋ ಪೇ ಹೈ. ಅಚ್ಛಾ, ಹಾಂ, ಕ್ಯೂಂಕಿ ಹರ್ ಬಾರ್ ಕಹತಾ ಹೈ, ಹರ್ ಆದ್ಮಿ ಜೋ ಹೈ ಹರ್ ಆದ್ಮಿ ಕೆ ದಿಮಾಗ್ ಮೇ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಕೋ ಯಹಾಂ ಸೇ ಹರಾ ದೇಂಗೆ ತೋ ಹಮಕೋ ಇತನಾ ಬಡಾ ನೇತಾ ಮಿಲೇಗಾ ನಹೀ, ತೋ ಹಮ ಕ್ಯೂಂ ಹರಾಯೇ ಜರಾ ಬತಾ ದೋ. ಔರ್ ಪೂರಾ ಅಮೇಠಿ ಕಾ ಜೋ ಭೀ ಕಾಮ ಹುವಾ ಹೈ ಸಬ್ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ನೇ ಹೀ ಕರಾಯಾ ಹೈ ಯಾ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ನೇ ಕರಾಯಾ ಹೈ. ಹಾಂ, ಆಜ ಜಬ್ ಸೇ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅಮೇಠಿ ಮೇ ಹೈ ತಬ್ ಸೇ ಪೂರೆ ಅಮೇಠಿ ಕಾ ಜೋ ಹೈ ಚಮಕ ಆಪ್ ದೇಖ ರಹೇ ಹೈ. ಟ್ರೇನ್ ಉನ್ಹೋನೆ ಚಲಾವಾಯಾ, ರೇಲ್ವೆ ಸ್ಟೇಷನ್ ಬನ್ವಾಯಾ ಹೈ, ಎಚ್ಎಲ್ ಬನ್ವಾಯಾ ಹೈ, ಸಂಜಯ್ ಗಾಂಧಿ ಅಸ್ಪತಾಲ್ ಬನ್ವಾಯಾ ಹೈ, ಸಾರಿ ಸುವಿಧಾಯೇ ಆಪ್ಕೋ ಮಿಲ್ ರಹೀ ಹೈ, ತೋ ಆಪ್ಕೋ ಕ್ಯಾ ಜರೂರತ್ ಹೈ ಲಾಲ್ ಬತ್ತಿ ಯೇ ಸಬ್ ದೇಖ್ನೆ ಸೇ. ಅಮೇಠಿ ಮೇ ಬಿಜೆಪಿ ಜೀತನಾ ಚಾಹಿಯೆ. ಬಿಜೆಪಿ ಕ್ಯೂಂ? ಬಿಜೆಪಿ ಜೀ ಅಚ್ಛಾ ಕಾಮ ಕರ ರಹೇ ಹೈ ಸರ್. ಕಾಮ ಕರ ರಹಾ ಹೈ ಜೀ. ಸಾಂಸದ್ ತೋ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಯಹಾಂ ಪೆ ಜೀ. ಕಾಮ ನಹೀ ಹುವಾ ವಿಕಾಸ್ ನಹೀ? ನಹೀ ಜೀ. ಅಚ್ಛಾ, ಕೋಯಿ ಕಾಮ ನಹೀ ಕಿಯಾ ಸರ್. ಅಚ್ಛಾ ಲಗ ರಹಾ ಹೈ ಭಾಜಪಾ ಜೀತೇಗಿ? ಭಾಜಪಾ ಜೀತೇಗಾ. ಕ್ಯೂಂ ಭಾಜಪಾ ಮೇಡಮ್? ಕ್ಯೂಂಕಿ ಮಹಂಗಾಯಿ ದೂರ ಕರ ರಹೀ ಹೈ, ಗರೀಬಿ ದೂರ ಕರ ರಹೀ ಹೈ, ಸಬ್ಕೆ ಊಪರ್ ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನ ದೇ ರಹೀ. ಅಚ್ಛಾ, ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಪಹಲೆ 15 ಸಾಲ ಸೇ ಯಹಾಂ ಪೆ ಸಂಸದ ಥಾ, ಕುಚ್ ಧ್ಯಾನ ನಹೀ ವಿಕಾಸ್ ನಹೀ ಹುವಾ ಯಹಾಂ ಪೆ? ನಹೀ. ಮೋದಿ ಇಸ್ ಬಾತ್ ಕಾ ಜೀತೇಗಾ ಕಿ ಮೋದಿ ಬಹುತ್ ಸಾಫ್ ಸುಥರಾ ಪೂರಾ ಕರ್ತಾ ಹೈ ಔರ್ ಸಬ್ ಪರ್ ಧ್ಯಾನ್ ಕರ್ತಾ ಹೈ ಗರೀಬ್ ಅಮೀರ್ ಕೋ, ಹಮ್ ಇಸ್ ಪೆ ಬಹುತ್ ಖುಷ್ ರಹತೆ ಹೈ. ಅಮೇಠಿಯಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಒಬ್ಬ ಕಾರ್ಮಿಕರು ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಇದ್ದಾರೆ, ಅವ್ರನ್ನ ಮಾತನಾಡ್ಸೋಣ. ಹಾ ಸರ್, ಆಪ್ಕಾ ನಾಮ? ಕಯೂಮ್ ಖಾನ್. ಕಯೂಮ್ ಖಾನ್ ಜಿ, ಕ್ಯಾ ಲಗ್ತಾ ಹೈ ಚುನಾವ್ ಕಾ ಮಾಹೌಲ್? ಠೀಕ್ ಹೈ. ಕೌನ್ ಸಾ ಪಾರ್ಟಿ ಸತ್ತಾ ಮೇ ಆ ಸಕ್ತಾ ಹೈ ಇಸ್ ಬಾರ್? ವೋ ಕಮಲ್. ಹಾ ಕಮಲ್? ಕಮಲ್ ಕ್ಯೂಂ ಕಮಲ್? ಕಮಲ್ ಕಾ ಕಾಮ್ ಅಚ್ಚಾ ಹೈ. ಕಾಮ್ ಅಚ್ಚಾ ಹೈ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಕಾ? ಕಮಲ್ ಉಸ್ಕಾ ನಹೀ ಅಚ್ಚಾ ಹೈ. ಅಚ್ಚಾ, ಅಚ್ಚಾ ನಹೀ ಹೈ? ನಹೀ. 15 ಸಾಲ ಸೇ ಯಹಾಂ ಪೆ ತೋ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಹೈ, ಸತ್ತ ಕ್ಷೇತ್ರ ಕಾ ಸಂಸದ್ ಹೈ ಜಿ. ಕಾಮ್ ನಹೀ ಕಿಯಾ? ಕೋಈ ಕಾಮ್ ನಹೀ ದಿಖಾ. ಅಚ್ಚಾ, ಕ್ಯಾ ಸೋಚ ಕರ್ ಕಾಮ್ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಕಮಲ್ ಕೋ ಅಗರ್ ವೋಟ್ ಡಾಲೇಗಾ? ಯೇ ಅಚ್ಚಾ ಕಾಮ್ ಕರ್ ರಹಾ ಹೈ, ಹರ್ ಚೀಜ್ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಕೋ ಮಿಲ್ ರಹಾ ಹೈ, ಹರ್ ಚೀಜ್ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಕೋ ಆರಾಮ್ ಸೇ ಮಿಲ್ ರಹಾ ಹೈ, ರಾಶನ್ ಮೇ ಮಿಲಾ, ಗ್ಯಾಸ್ ಸಿಲಿಂಡರ್ ಮಿಲಾ, ಮಕಾನ್ ಮಿಲಾ, ಲೈಟ್ನಿಂಗ್ ಬಾತ್ರೂಮ್ ಮಿಲಿ. ಯೇ ಸರ್ಕಾರ ಮೋದಿ ಸರ್ಕಾರ. ಅಚ್ಚಾ,
हाँ मोदी हमको सबको लिए एकदम दिल खोल के हैं मोदी कि इसलिए औरत जहाँ जाती हैं सुरक्षा रहती हैं। और यार राहुल गांधी ने कुछ नहीं किया अमेठी में, अमेठी में क्या किया, वो तो सीधे झांकने भी नहीं आते हैं। पब्लिक कैसी है, खा रही है कि मर रही है कि कैसे कर रहे हैं। हाँ मोदी सरकार जब मोदी बनी है हम लोग कॉलोनी भी पाए हैं, सब कुछ पाए हैं, आवाज भी पाए हैं, सुविधा पाए हैं, बाहर जाना नहीं पड़ता है, लाइटिंग वाइटिंग सब बनवाए मोदी, हम लोग को सुविधा करें, हम लोग भी मोदी को वोट देंगे। अमेठी लोकसभा क्षेत्र ओलपड़ टिग्रे हल्ली नानिद्देने इल्लिरुवंतह केलवंदिष्टु हल्ली मतदारन मातनाडिसोण ಯಾವ ರೀತಿಯಾದಂತಹ ರಾಜಕೀಯ ವಾತಾವರಣ ಈ ಒಂದು ಹಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿದೆ ಅಂತ ಸೈಕಲ್ ಶಾಪ್ನ ಕೆಲಸಗಾರರು ಕೂಡ ಇದ್ದಾರೆ, ಅವ್ರನ್ನ ಮಾತನಾಡ್ಸೋಣ. ಸರ್ ನಮಸ್ಕಾರ. ಆಪ್ಕೋ ಕ್ಯಾ ಲಗ್ತಾ ಹೈ ಇಸ್ ಬಾರ್ ಚುನಾವ್ ಕಾ ಮಾಹೌಲ್ ಕೈಸೆ? ಚುನಾವ್ ಕಾ ಮಾಹೌಲ್ ಬಹುತ್ ಅಚ್ಚಾ ಚಲ್ ರಹಾ ಹೈ ಇಸ್ಮೇ. ಅಚ್ಚಾ, ಕೌನ್ ಸಾ ಪಾರ್ಟಿ ಸತ್ತಾ ಮೇ ಆ ಸಕ್ತಾ ಹೈ? ಯೇ ಸತ್ತಾ ಮೇ ಆನೆ ಕಿ ಕೋಯಿ ಉಮ್ಮೀದ್ ನಹೀ ಹಮಾರೇ ಯಹಾಂ ಸೆ ತೋ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಜಾಯೇಗಿ. ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಕ್ಯೂಂ? ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಹೈ क्योंकि यहाँ के वो रह चुके हैं काफी, उनकी पूरा परिवार रह चुका है यहाँ से. अच्छा. इसलिए वो जीतेंगे, कोई रोक नहीं पाएगा. परिवार की वजह से आप लोग मतदान करेगा उनको ना, विकास की वजह से? विकास की वजह से तो विकास तो जो भी आएगा वो भी करेगा. हाँ. लेकिन ये है कि जो आएगा कहने का मतलब सांसद बन के. हाँ. चुना जाएगा वो विकास करेगा चाहे जिस पार्टी से आएगा. अच्छा. हाँ लेकिन अब उनकी जन्मभूमि रह चुकी है यहाँ, उनके माता पिता सब यहाँ हो अपना वो समय गंवा चुके हैं, अपना जीवन खो दिए हैं. ये गांधी परिवार जन्म क्षेत्र इत ही राहुल गांधी ऐसी निश्चित अवंत अभिप्राय इलोबर युवा मतदार सर नमस्कार. आपका नाम? नमस्कार सर. आपका नाम? बिपिन. बिपिन जी क्या लगते हैं इस बार चुनाव का माहौल, कांग्रेस ना बीजेपी? ना कांग्रेस जीतेगी हमारे यहाँ. क्यों कांग्रेस सर? और एक बार. और ऐसा है कि थोड़ा सा यहाँ सबसे ज्यादा नाम इन्हीं की वजह से वो अमेठी का. हाँ एक चीज है, यहाँ बेरोजगारी ज्यादा है. मूरु बारी संसदर राहुल गांधी आय्के आगिद्रू कूड प्रतिष्ठित क्षेत्र हई वोल्टेज क्षेत्र वागिद्रू अंदुकोंडंतह मट्टिगे अभिवृद्धि आगिल्ल अन्नुवंतह अभिप्राय इल्लिरुवंतह केलोंदिष्टु मतदारद्दु. मत्तष्टु मतदार अभिप्रायगळन्नु कले हाकोण ओंदु चिक्क ब्रेक् न बळिक. हमारे यहाँ कांग्रेस जीतेगी. कांग्रेस? क्यों कांग्रेस? और एक बार. अरे हमारे यहाँ कांग्रेस ने जितना विकास किया है वह यहाँ कोई नहीं किया. अच्छा. हाँ देश में मोदी मोदी कहता है विकास हो जाए, कहते हैं मोदी, लेकिन हमारे यहाँ क्या विकास किया? हमारे यहाँ डबल ट्रिपल आईसी आईटी थी. हाँ. उसको लेके गुजरात चले गए. अच्छा. गन फैक्ट्री थी. हाँ. उसको क्या कहते हैं रूस को क्या कहते हैं प्राइवेट दे दिए. अच्छा. हमारे यहाँ क्या विकास कर रहे हैं? जो कुछ है वो ले जा रहे हैं, विकास नहीं कर रहे हैं. स्मृति ईरानी दो साल पहले से आके सचिव भी था यहाँ पे, विकास के बारे में बात करता है. और विकास किए अमेठी में? अच्छा. कुछ नहीं किए, जो कुछ विकास है सब कांग्रेस की देन है अमेठी के लिए. हाँ. वही मोदी जीतेंगे और कोई नहीं जीतेगा, वही सब लोग करते हैं. औरत को लोग को सुविधा देते हैं सब, और लोग को सब मतलब पूरा सुविधा वही देते हैं ना, तो वही जीतेंगे. यहाँ पे संसद तो तीन बार जीता है राहुल गांधी. राहुल कुछ नहीं, नहीं किया? नहीं कुछ नहीं करते. नहीं हुआ? कुछ नहीं. अच्छा. अभी वो कुछ करते नहीं है तो कौन, जब जो करेगा वही मैंने जिताएगा ना. लागत तो है मोदी का. मोदी? हाँ. क्यों मोदी है मैडम? अरे मोदी ये सह की अच्छा काम करता है, सबका आवास देता है, गरीब के आवास देता है. हाँ. गरीब के लिए मतलब आवास देता है. हाँ. और शौचालय देहन और गैस देहन और मतलब सब चीज देहन मोदी ने. उनके राज में तो हमको नहीं मिला. गांधी संसद था, कुछ नहीं, कुछ काम नहीं किया. वो कुछ मिल बना वो उनके राज में हमको नहीं मिला भाई. हम जो बात आई. अच्छा. उनके राज में हमको नहीं मिला. 15 साल तक माननीय स्वर्गीय राजीव जी का जो माहौल था, जो विकास था, 15 साल तक राहुल जी ने काटा. अब जो है जब से स्मृति ईरानी जी आई है, भाजपा में मोदी हुआ है, तब से अब अमेठी हार नहीं है. अल्पसंख्यक के लोग भी, मुस्लिम समाज के, सिर्फ वोट के बैंक बनाए थे ये लोग. आज 1947 से हम लोग सिर्फ एक
वोट बैंक थे, समाज में कोई सम्मान नहीं हम लोगों का। सत्ता रिन्यूअल होगी आपकी? सत्ता रिन्यूअल होगी, रिन्यूअल होगी केंद्र, केंद्र केंद्र में रिन्यूअल होगा जी। क्षेत्र में क्या है? क्षेत्र में जो है वही रहेगा। बीजेपी कांग्रेस? बीजेपी। बीजेपी क्षेत्र में है क्या अभी? जी जी, यहाँ पे तो कांग्रेस है। नहीं थी, कांग्रेस है अभी और थी, मान लीजिए इलेक्शन बाकी हो जाएगी। अच्छा। जी जी, चुनाव बहुत अच्छा है, अमेठी में राहुल गांधी की विजय है और राहुल गांधी लगभग 4 लाख वोटों से जीतेंगे। अच्छा। और ये जो आप देख रहे हैं ये भीड़ जो लाई गई है भाड़े की भीड़ है, ये आप देखते रहिए, 23 को राहुल गांधी 4 लाख मतों से जीतेंगे और हमारे अमेठी से प्रधानमंत्री बनेंगे। अच्छा। हम लोग प्रधानमंत्री का चुनाव करते हैं, प्रधानमंत्री बनाते हैं, मोदी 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 सब खत्म है। हाँ, सब आएंगे तो 23 को पता चल जाएगा कौन जीता कौन हारा, आपको पता चल। माहौल अच्छा है, भाजपा का माहौल अच्छा है। भाजपा का? भाजपा का पिछले बहुत सालों से कांग्रेस इनके गांधी परिवार का है। हाँ हाँ, रहे 3 साल से सांसद है। हाँ ठीक, क्यों बदलाव क्यों है? बदलाव अब भाजपा अच्छा काम कर रही है। अच्छा। इसीलिए बदलाव है। इस बार चुनाव माहौल बहुत बढ़िया है। अच्छा। यहाँ पे मोदी सरकार की सरकार बनेगी। अच्छा। हाँ, अब की बार मोदी सरकार क्यों है सर? कांग्रेस क्योंकि यहाँ 15 साल से वो है, 15 साल और हो गया, हम तो भी नए युवक हैं, हम तो जानते नहीं कितने साल से यहाँ कांग्रेस सरकार कर रही है लेकिन कुछ विकास नहीं हुआ। चुनाव का माहौल कैसे है सर, क्या लगता है? चुनाव का माहौल ठीक है। कौन सा पार्टी सत्ता में आ सकता है? अरे कमल, सत्ता में तो आएगी वही बीजेपी आएगी। बीजेपी आएगी। यहाँ पे तो कांग्रेस के सांसद है, राहुल गांधी है, गांधी परिवार का है, क्या लगता है आपको? तो गांधी परिवार के तो इससे क्या, लेकिन जो है पीएम जो है वही बनेंगे, मोदी ही। राहुल गांधी नहीं बनेगा? राहुल गांधी नहीं बनेगा। चुनाव बराबर की टक्कर की है, स्मृति ईरानी जी चुनाव जीत चुके हैं। स्मृति ईरानी जीतेगा जी। कांग्रेस 15 साल से सत्ता में है यहाँ पे अमेठी में? नो डाउट, अमेठी इज नोन फॉर ओनली कांग्रेस। 15 साल से सत्ता में है, 15 क्या मैं तो समझता हूँ कि आजादी के बाद से ही कांग्रेस सत्ता में है, भी है, मगर 15 साल से राहुल गांधी यहाँ से सांसद है, सांसद था जी। विकास नहीं हुआ? विकास क्या हुआ है आप देख सकते हैं, विकास। दिस इज द डेवलपमेंट, ये स्टेशन रोड है आपका, देख लीजिए आप, ये डेवलपमेंट है, स्टेशन रोड ऐसा होना चाहिए। यहाँ तो पता ही लग रहा है 4 लाख से कांग्रेस जीत रही है। कौन? कांग्रेस, राहुल गांधी। राहुल गांधी जीतेगा? अच्छा। दो क्षेत्र से खड़ा है, केरल से भी है, यहाँ से भी जीतेगा, वहाँ से भी जीतेगा। अच्छा। स्मृति ईरानी टक्कर दे रहा है क्या आपके? स्मृति ईरानी यहाँ टक्कर में है ही नहीं। अच्छा। है ही नहीं टक्कर में। अच्छा। देश में मोदी मोदी कहता है, अरे मोदी जब रिजल्ट आए तो पता लग गए मोदी कितने पानी में है। जब रिजल्ट आएगा तब पूरे देश में पता लगेगा मोदी कितने पानी में है। 72 सीट उत्तर प्रदेश में पा रहे, 73 पाए थे, 73 सीट पाए थे उत्तर प्रदेश में, 73 इनको मिल रही है। भाजपा जीत रही है? भाजपा जीत रही है। भाजपा? हाँ। क्यों भाजपा सर? भाजपा कानून जीत रही है। क्यों क्यों क्यों, मतलब क्या है वजह? मोदी मोदी की वजह से। मोदी की वजह से? हाँ। क्यों कांग्रेस का राहुल गांधी ने काम नहीं किया? कोई काम नहीं 15 साल से यहाँ से सांसद, 15 साल से कोई काम नहीं। जो तो हवाबाजी स्मृति ईरानी की है। अच्छा। लेकिन जीतेंगे राहुल गांधी। जीतेगा राहुल गांधी? राहुल गांधी। अच्छा, क्यों राहुल गांधी और एक बार जीतेगा? भाई राहुल गांधी की जाति अमेठी का कोई नाम नहीं जानता था। हाँ। सिर्फ गांधी परिवार के नाते आज पूरा विश्व जान रहा है अमेठी को। अच्छा। तो और राजीव जी ने अमेठी के लिए कुछ किया है। हाँ। उनके एहसान को हम लोग थोड़े भुला सकते हैं। अच्छा। हाँ। इस बार चुनाव में मोदी मोदी, अरे ये हवा हवा है, हवा हवा है, हवा। अगर जीत जीत यहाँ अमेठी रायबरेली में दूसरा कभी कोई नहीं जीतेगा जब तक गांधी परिवार है। चुनाव का माहौल यहाँ पहले वही कांग्रेस थी, इंदिरा के जमाने से ही चला आ रहा है, उन्हीं की देन है ये अमेठी जो है। आज भी हम यही चाहते हैं, हमारी जो है वो गले से मिले हुए है, आते जाते रहते हैं अमेठी, हर तीसरे महीने चौथे महीने आते रहते हैं। यहाँ राहुल गांधी जीत रहे हैं बड़े अच्छे वोट से। अच्छा। और 1977 के पहले अमेठी कुछ नहीं थी। अच्छा। न भाजपा थी। हाँ। न कोई दल था, केवल गांधी परिवार। हाँ। एक ऐसा था कि आज अमेठी की है, और जब अमेठी बन गई विश्व में जानी जाने लगी, वो आज अमेठी का किला ध्वस्त करने के लिए सभी लोग यहाँ आ रहे हैं, इसके पहले कोई यहाँ दिखाई नहीं देता था। अमेठी कांग्रेस जीत जाएगी। अच्छा। प्रतापगढ़ जीतेगी, रायबरेली जीतेगी, सुल्तानपुर जीतेगी।
मुझे चाहिए अमेठी का। अमेठी राहुल को कोई नहीं हरा पाएगा, मार्जिन आपकी बढ़ जाएगी। अच्छा हाँ, क्योंकि ना देश में मोदी मोदी कहता है। अरे वो तो ज्यादा ही कहता है। अरे भाई यहाँ पे ये आपको दिखाई दे रहा है, जिनके जेब में पैसा डाला गया वो बोलेगा। माहौल बहुत अच्छा चल रहा है। कौन सा पार्टी जीत पाएगा? हमें तो लग रहा है कि ये फूल मोदी सरकार जीतेगी। हाँ, इसलिए कि राहुल जी हम लोग वीआईपी क्षेत्र देखते हुए कभी से चले आ रहे हैं। हाँ, उस हिसाब से हमारा विकास नहीं हुआ। एक छोटा सा आप गांव सैफई ले लीजिए, मुलायम जी का छोटा सा गांव सैफई, आज सैफई में क्या नहीं है। अमेठी में हमारे अगर कोई लड़का बीमार हो जाए कोई ना, हमारे यहाँ शिक्षा है ना तो संरक्षा है और ना स्वास्थ्य है। मोदी मोदी हाँ, क्यों मोदी भाई? आप नहीं जान कौन मोदी है कौन मादम? अच्छा आप जानते हो? हाँ। अच्छा विकास होता है क्या? हाँ। वो जीतेगा तो? हाँ राहुल गांधी चुनाव जीतेंगे। जीतेगा टक्कर कुछ है क्या बीजेपी के साथ? तब की बार से ज्यादा वोट से जीतेगा। अच्छा हाँ, तब की बार 1 लाख से जीते थे, अब की 2 लाख से जीतेंगे। अच्छा ये दावा है। यहाँ पे स्मृति ईरानी 2 साल से यहाँ पे आके, 2 नहीं 10 साल जुटे, तब भी हार जाएंगे। अब जीतेंगे तो यहाँ से राहुल गांधी चाहे थोड़े ही वोट से जीते। अच्छा क्योंकि ये कांग्रेस का ही गढ़ है। अच्छा हाँ, पिछले बहुत सारे सालों से कांग्रेस है और 15 साल से राहुल गांधी सांसद है। आपका क्षेत्र विकास हुआ है? विकास पहले हुआ था। अच्छा। बीच में अवरुद्ध हो गया है विकास हमारे यहाँ। अच्छा। लेकिन 5 साल से अभी सरकार है। एक हमारे यहाँ बाईपास जाता है वो तक भी नहीं बन पाया। अच्छा। हाँ इस बार थोड़ा बदलाव के बारे में थोड़े लोग भी सोच रहे हैं। स्मृति ईरानी टक्कर दे रहे हैं क्या यहाँ पे? टक्कर तो दे ही रही है लेकिन निकलेंगे राहुल ही। हम लोग विकलांग है तो भी मोदी ध्यान करता है, गरीब को भी ध्यान करता है और इससे अच्छा हमको कुछ ना चाहिए। कोई भी रहे बस अच्छा काम करे। अभी वो तो जनता डिसाइड करेगी ना कौन जीतेगा कौन हारेगा। अभी ये मैं कुछ नहीं कह सकती हूँ। आपको क्या लगता है मैडम यहाँ का माहौल कैसे है? अभी तो दोनों में ही टक्कर है, अभी देखते हैं क्या होता है। तरफ से स्मृति ईरानी को आना जरूरी है, मेरी तरफ से स्मृति ईरानी को। अच्छा क्यों, वजह क्या है? कुछ है वजह? बहुत है। क्या है? अगली बार हार गई थी फिर भी बहुत काम किए अमेठी में। अच्छा काम किया है? हाँ किया। सांसद राहुल गांधी तक काम नहीं किया, विकास नहीं हुआ? अभी तो नहीं, कुछ नहीं किए। अच्छा कुछ नहीं किया। सर इस समय स्मृति ईरानी जी का चुनाव माहौल बहुत अच्छा है, यहाँ तो लगभग 30-40 हजार वोटों से स्मृति ईरानी लगभग जीत जाएंगी। जी सांसद राहुल गांधी है, 3 बार जीता है, 4थी बार यहाँ पे खड़ा है। राहुल गांधी जी खड़े तो है, 3 बार जीते हैं उनका स्वागत है, लेकिन 3 बार के कार्यकाल में उन्होंने अमेठी में कोई विकास नहीं किया है। अच्छा। अब विकास नहीं किया तो हम क्यों वोट दें राहुल गांधी को? अच्छा। यही मेन चीज फंसता है। अब अगर आप नहीं विकास करेंगे, जब आप 4-5 लाख वोट से जीतते थे, अब आप इस समय जो है 1 लाख वोट से जीत रहे हैं, आपको हम क्यों वोट दें? कोई 5 काम अगर वो गिना दें 15 साल के कार्यकाल में तो हम जान लें कि हाँ राहुल गांधी जी अच्छा कार्य किए हैं। कोई 5 कार्य वो 15 साल पहले शुरू किए हो, आज वो खत्म हो गया हो, कोई कार्यकाल कोई काम बता दें बस। यहाँ बस केवल मोदी और कोई नहीं, केवल मोदी और कोई नहीं। पिछले 15 साल से केवल राहुल था, कुछ नहीं कर पाया। अमेठी की हालत आप आए हुए हैं, अमेठी की हालत आप देख लीजिए। अच्छा। कैसी स्थिति है? कुछ काम नहीं हुआ, कुछ नहीं कुछ, हुआ। कुछ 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 काम नहीं हुआ। अच्छा केवल मोदी तो खड़े ही नहीं। देखिए हमारे पास स्टिकर लगा हुआ है 2014 का, अभी भी लगा हुआ है। यहाँ पे खड़े नहीं किया, क्या नहीं खड़ा किया? मोदी यहाँ पे कैंडिडेट नहीं है। मोदी का कैंडिडेट स्मृति ईरानी है नहीं? अच्छा आप किसको देखकर वोट डालेगा? मोदी को नहीं, दोनों को। हमारी स्मृति ईरानी दीदी भी अच्छी हैं और मोदी तो एकदम बेहतरीन है ही। अच्छा। हमारे हिंदुस्तान के फेवरेट नेता हैं मोदी। 15 साल से राहुल गांधी ने हमारे अमेठी के लिए कुछ नहीं किया है। यहाँ तक कि बाईपास देख लीजिए आप, वो भी एकदम बेकार है। बहुत ज्ञापन दिया गया, उसमें कुछ भी बदलाव नहीं आया, इसलिए अब की जनता चाहती है कि यहाँ बदलाव आए। बीजेपी आ गई तो बदलाव हो जाएगा?
सर्तिया बदलाव होगा। क्या सोचकर बीजेपी को मतदान करेंगे इस बार? अब हमारी इच्छा है कि आगे सरकार बढ़िया आ रही है, इसी वजह से हम लोग बीजेपी को ला रहे हैं। नरेंद्र मोदी ने बढ़िया काम किया है, घर घर शौचालय बनवाया, घर बनवाया है, सड़क बढ़िया बनवा रही है, हर जगह व्यवस्था दे रही है बढ़िया। ना बीजेपी ने कुछ किया है, ना कांग्रेस ने कुछ किया है। राहुल गांधी इतने साल से जीते, उन्होंने भी कुछ भी नहीं किया। हाँ, बीजेपी देश में है तो देश के लिए बहुत कुछ करी, उनके अंडर में तो पूरे देश है। तो मोदी ने बहुत कुछ किया है, तो मोदी प्रधानमंत्री बने। क्यों 5 साल पहले कांग्रेस में था सत्ता में, विकास नहीं हुआ था? कुछ नहीं विकास हुआ, कुछ तो नहीं हुआ। राजीव गांधी ने तो स्टेशन बनवाया और राहुल गांधी ने क्या किया? कुछ भी नहीं किया है। बहुत अच्छा माहौल है। कौन सा पार्टी जीत पाएगा अमेठी में? अमेठी में जीतेंगे राहुल गांधी। राहुल गांधी या क्यों और एक बार राहुल गांधी? ओनली भावे पीएम, पीएम, पीएम बनेगा, नेक्स्ट पीएम। नरेंद्र मोदी? नरेंद्र मोदी नॉट। अमेठी लोकसभा क्षेत्र नगर दु तंप पानी अंगड़िया मुंबादल्ते साकु जन कूड़ा इले तम ಬೆವರನ್ನು ಇಳಿಸಿಕೊಳ್ಳೋದಕ್ಕೆ ತಂಪು ಪಾನೀಯ ಸೇವಿಸಲು ಆಗಮಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಗ್ರಾಹಕರ ಜೊತೆ ಮಾತಾಡೋಣ, ಯಾವ ರೀತಿಯಾದಂಥ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಈ ಒಂದು ಅಮೇಠಿ ಲೋಕಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿದೆ ಅನ್ನುವಂಥದ್ದನ್ನು. ಸರ್ ನಮಸ್ಕಾರ, ಆಪ್ಕೋ ಕ್ಯಾ ಲಗ್ತಾ ಹೈ ಇಸ್ ಬಾರ್ ಚುನಾವ್ ಕಾ ಮಾಹೌಲ್? ಚುನಾವ್ ಕಾ ಮಾಹೌಲ್ ಇಸ್ ಬಾರ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಕೆ ಪಕ್ಷ ಮೇ ಹೈ. ಅಚ್ಛಾ, ಹಾಂ. ಬಿಜೆಪಿ ಭೀ ಟಕ್ಕರ್ ದೇ ರಹೇ ಸ್ಮೃತಿ ಇರಾನಿ? ಬಿಜೆಪಿ ಕಾ ಕೋಯಿ ಟಕ್ಕರ್ ಯಹಾಂ ನಹೀ ಹೈ. ಬಿಜೆಪಿ ಅಬ್ಕಿ ಕೆ ಬಾರ್ ಯಹಾಂ ಮುಂಹ್ ನಹೀ ದಿಖಾಉಂಗಿ ದುಬಾರಾ. ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಕಾ ಗಢ್ ಹೈ, कांग्रेस यहाँ चुनाव जीत रही है, जीत भी चुकी है। बहुत अच्छा माहौल है, बीजेपी नंबर एक पे जा रही है। अमेठी से बीजेपी जीतेगी और जो है बीजेपी विकास भी किया है। राहुल गांधी आज 15 साल से ये जो है कोई विकास नहीं हुआ, यहाँ सांसद रह चुके हैं। अमेठी में जाके देखिए बड़े बड़े गड्ढे हुए, बाईपास का देखिए बहुत बुरा हाल है। यहाँ से बीजेपी नंबर एक पे जा रही है। बहुत बढ़िया है। कौन सा पार्टी जीत पाएगा मोहन सर? यहाँ चल रहा है धूप के साथ। यहाँ तो बहुत बढ़िया, राहुल जी जीतेंगे। अच्छा, हाँ एकदम फुल। स्मृति ईरानी? स्मृति ईरानी भाई अब क्या बताएं उनको, लेकिन जो जीत रहा है वही बता रहे हैं। आज रैली भी है अमित शाह का। हाँ तो रैली तो है ही है, वो तो रैली है ही है, तो दिख ही रहा है कि रैली है। लेकिन जीतेंगे यहाँ से राहुल जी। राहुल जी दो यहाँ पे थोड़ा अनुमान भी है जीतने का, इसे सोचकर केरल में भी खड़ा है, आपको क्या लगता है? भाई अमेठी से तो हम बता रहे हैं कि भाई जीतेगा राहुल जी। अच्छा, हाँ। पिछले 2 साल से सचिव स्मृति ईरानी यहाँ पे आके काम करता था, यहाँ पे मैं लड़ेगा जीत जाएगा बोलकर बहुत विश्वास व्यक्त करता था, क्या लगता है? हम गरीबों के लिए तो भाई कांग्रेस ही ठीक है। कांग्रेस, हाँ। क्यों बीजेपी? अब बीजेपी अब क्या बताएं, अब नए नए लोग आए हैं। अच्छा, जो खेत बाड़ी में होता भी था वो भी सब चरवा ले रहे हैं, अब बेचारे खाने पीने पे उनको दिक्कत कर रहे हैं, क्या करें। अच्छा, अब यही ऐसे है। आप कांग्रेस गांधी परिवार सोचकर यहाँ पे मतदान करेगा ना? राहुल गांधी का विकास हुआ है? राहुल गांधी को हम लोग नहीं कर रहे हैं, हमारी पार्टी बसपा है। हाँ। मायावती जी की पार्टी के हम लोग हैं। अच्छा, तो वो अपना कैंडिडेट यहाँ से नहीं दिया है। अच्छा, इसलिए हम राहुल गांधी को दिए। अच्छा, ये लिए हमारी पुरानी पार्टी यही है, कांग्रेस है। अच्छा, राहुल गांधी का जीत पक्का है? पक्का है एकदम फुल। अच्छा, ಇದು ಇಲ್ಲಿರುವಂಥ ವ್ಯಾಪಾರಿಯ ಮಾತು. ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಬಿ ಎಸ್ ಪಿಯ ಪಕ್ಷಕ್ಕೆ ನಾವು ಪ್ರತಿ ಬಾರಿ ಮತವನ್ನು ಹಾಕ್ತಿದ್ವಿ, ಈ ಬಾರಿ ಬಿ ಎಸ್ ಪಿಯ ಯಾವುದೇ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳು ಇಲ್ಲಿಲ್ಲ, ಹೀಗಾಗಿ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿಗೆ ನಾವು ಸಪೋರ್ಟನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ ಅನ್ನುವಂಥದ್ದು. ಬಡವರಿಗೆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷವೇ ನ್ಯಾಯವನ್ನು ಕೊಡೋದಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಅನ್ನುವಂಥ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಇಲ್ಲಿರುವಂತಹ ವ್ಯಾಪಾರಿಯರು.